फुल आवाज कर ट्रैक्टर ना सो निकालो मागे घर गाना ऐसा चला मिले जो मतलब दीवानी होगी ना गाना की ताकि सुगंध दीवाने की साउंड लाग गया ना कशी आग अरे घर का बाहर ना बाहरली फाटक है कौन है क्या बोला फाल्ट फाल्ट चला जोरदार का साउंड लाग रहा है देखो को टाइट करा दे वाले बोल के बीच में अरे बजरी वाली वाली रात में चला दो अरे दीवाने नहीं करा तेरे गिर में तो तन्ने रोड पे चलो रोड पे चलो अच्छा मोहब्बत का गाना चलाओ ऐसा मतलब गम भरिया गाना चलाओ जो कही था ना कि दो को अरे दो कोने लागो ना मेरा पैर लागे दाढ़ झटका लागे ट्रैक्टर पे अच्छा ऐसा है कि कदी हार बैठ जे